सूखी खांसी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जैसा कि आपको पता ही है, गेहूं का सीजन आ गया है और मौसम भी बदल रहा है। इस मौसम में सूखी खांसी होना, जुकाम होना, आंखों से पानी होना, ये सब बिल्कुल आम बातें। इस सभी से बचाव के लिए है एक आयुर्वेदिक दवाई, जिसको जानने के लिए आपको करना होगा एक छोटा सा काम। सबसे पहले हमें फॉलो कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए मेडिसिन, जिससे कि वो मेडिसिन का नाम और कुछ प्रिकॉशंस आपके डीएम में डायरेक्टली पहुंच जाएं। और शेयर करें ये वीडियो अपने उस दोस्त के साथ जिसको हर बार इस सीजन में ये समस्याएं आती हैं।